قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. بسم الله الرحمن الرحيم وبنستعين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. حضرات گرامی، جادو اور جنات کی حقیقت اور علاج کے تعلق سے بات چل رہی ہے. گزشتہ دروس میں ہم نے یہ معلوم کیے کہ جادوگر جنات کو کیسے حاضر کرتے ہیں اور کیسے کیسے طریقے ہیں جن کے ذریعے سے جنات کو تابع اور مسخر کر کے جنات سے تعاون اور مدد لیتے ہیں. آج ہم معلوم کریں گے کہ جنات انسان کے جسم میں کیسے داخل ہوتے ہیں، انسان کے جسم میں جنات کیسے داخل ہوتے ہیں، یہ ہم معلوم کریں گے. بہت اہم چیپٹر ہیں، بہت اہم موضوع ہے. ایک تو ہوتا ہے کہ جنات انسان کے جسم میں داخل ہوتے ہیں، اور ایک ہے کہ جنات کو انسان کے جسم پہ داخل کروایا جاتا ہے. ایک داخل ہونا اور ایک داخل کرنا. جادوگر مختلف طرح کے تنتر منتر کے ذریعے، کفریہ اور شرکیہ کام کر کے، جنات سے مدد لے کے کسی جن کو مسلط کر دیتا ہے، بھیجتا ہے، جا اس کے اندر داخل ہو جا، اس کو تکلیف دے، اس کو پریشان کر. یہ ہوتا داخل کروانا، اور ایک ہوتا داخل ہونا. شیطان اور انسان دونوں کی دشمنی ازلی ہے، یعنی شروع سے چلی آ رہی ہے. جس دن سے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، اس دن سے لے کر قیامت کی صبح تک شیطان اور انسان کی دشمنی چلی آ رہی ہے، چلتی رہے گی. کوئی شیطان کسی انسان کا بھلا نہیں کرے گا جب تک کسی انسان کو وہ کافر مشرک نہ بنائے. یہ بات اب تک ہم معلوم کر لیے ہیں. اور داخل ہونے کا جو طریقے ہیں، بہت سارے طریقے احادیث میں اور قرآن میں بیان ہوئے ہیں، ان میں سے چند باتیں میں اپنی معلومات کی حد تک آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ سارا احاطہ نہیں ہے، بس سرسری چند معلومات ہیں. انسان کی پیدائش سے لے کر مرتے دم تک شیطان کا یہ مشن ہے کہ اس کے اندر داخل ہو کے اس کو پریشان کرو، اس کو تکلیف دو. شروع سے آخر تک یہ کوشش ہوتی ہے. چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو شیطان اس کو کچوکا لگاتا، اس کو چبوتا ہے، اور اس کی وجہ سے بچہ روتا ہے. بچہ روتا ہے سوائے عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی امی کو اللہ تعالیٰ نے، مریم علیہ السلام، ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا ہے. کہ شیطان ان دونوں کو پیدائش کے وقت میں چبو نہیں سکا، کچوکا نہیں لگا سکا. یہ پیدائش سے لے کر انسان کی زندگی کے ہر موڑ پہ، ہر موڑ پہ شیطان آنے کی کوشش کرتا ہے، آتا ہے، اور اس کے بعد داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے، شامل اور شریک ہونے کی کوشش کرتا ہے. میں نے خطبہ مسنہ کے بعد سورۃ الاسراء، اس کو سورہ بنی اسرائیل بھی کہا جاتا ہے، اس کی آیت نمبر 64 یعنی 64 پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، شیطان جب اللہ تعالیٰ سے چیلنج کر کے اس دنیا میں آیا کہ میں ان کو بہکاؤں گا،
तो अल्लाह ताला ने कहा कि जा, लेकिन मेरे जो नेक बंदे हैं उन पर तेरा एक नहीं चलेगा, याद रख, तू उन पर कब्जा नहीं कर सकता, काबू नहीं कर सकता है। अलबत्ता तू जो रास्ते अपनाएगा इंसान को गुमराह करने के लिए, उनके अंदर दाखिल होने के लिए, शरीक होने के लिए, अल्लाह ने यह बयान फरमाया, वस्तफ़ज़िस मन इस्तता'ता मिनहुम, तो इंसानों में से जिस पर इस्तेतात रखता है, हावी हो सकता है, उनमें से जिन पर हावी हो गया उनको बहका दे, तो बहका देगा अगर ताकत रखता है तो इंसानों में से, किसको, जो तेरे दाम में आ जाए। कैसे कैसे बहकाएगा, बिसौतिक, अच्छी आवाज के जरिए से। आलिम ने लिखा है ये शिरकिया कुफरिया बातें, आवाज, गाने, म्यूजिक और मुख्तलिफ तरह के जो नातिया और अशार या नज़मिया कलाम जिसमें शिर्क कुफर पाया जाता है, तरन्नुम की शक्ल में गा गा के अच्छी आवाज के जरिए से, ये शैतानी आवाज है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बच्ची को चलते हुए देखा और उसके पाजेब की आवाज झनकार झनकार आ रही थी। नबी ने फरमाया ये जो आवाज है शैतान की आवाज है, शैतान की आवाज है। लड़की हो कितनी छोटी क्यों ना हो या बड़ी उम्र के खातून हो, पाजेब की आवाज नहीं आनी चाहिए, उनके चूड़ियों की खनक नहीं आनी चाहिए और पाजेब की झनकार नहीं आनी चाहिए, ये शैतानी आवाज है। नबी ने फरमाया ये शैतान की आवाज है। आवाज यानी इसकी तफसीर में जाओ तो बहुत दूर तक बात जाएगी कि शैतान की आवाज क्या क्या है, बहुत सारी बातें हो सकती है। वो अजलिब अलैहिम बिखैलिक, और तू उन पर हमला और हो जा। कैसे हमला और होगा, बिखैलिक, अपने घोड़ों के जरिए से यानी सवारों के जरिए से, और रजलिक, पियादों के जरिए से यानी सवार हो पैदल हो, हर सूरत में हर एतबार से, हर एतबार से तू इनको गुमराह करने की कोशिश करेगा। वह शारिक हम, और तू शरीक हो जाएगा, और तू शरीक होगा किसमें, इंसान के किन चीजों में, फिल अमवाल, माल में, वल औलाद, और औलाद में। कैसे भाई औलाद में, पैदाइश नहीं, पैदाइश से पहले से ही शैतान प्लान करता है। देखो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अगर मियां बीवी मिलते वक्त दुआ नहीं पढ़ते हैं, दुआ नहीं पढ़ते हैं, इसमें थोड़ा इख्तलाफ है कि दोनों को पढ़ना है या सिर्फ शौहर को पढ़ना है। हदीस के जाहिरी अल्फाज से पता चलता है कि शौहर को पढ़ना चाहिए, शौहर के बारे में ही सब कुछ आता है, ताहम दोनों पढ़ें ज्यादा बेहतर है क्योंकि औलाद दोनों की है, लेकिन शौहर को तो जरूरी है, बीवी अगर ना भी पढ़े तो हर्ष नहीं है, क्योंकि बहुत सारे उलामा इसके कायल भी हैं। अगर दुआ नहीं पढ़ता है तो शैतान इस काम में शामिल होता है ना, और बहुत मुमकिन है कि शैतान का हिस्सा औलाद में आ जाए। वशारिकहुम फिल अमवाल वल औलाद, माल में हराम तरीके से माल कमाओ, हिर्स हवस, माल की मोहब्बत, हराम तरीके से कमाना, जायज नाजायज की फिक्र ना करना, ये माल में शिरकत। और माल में शिरकत में ये भी है कि शैतान इंसान के माल चुराते भी है, हाँ चुराते भी हैं। कोई नहीं घर में मियां बीवी है, अचानक घर से कोई माल कुछ गायब हो गया, पैसा गायब हो गया, अब क्या करता है शौहर बीवी पे डालता है, तुमने चुराया, मैंने नहीं लिया, कौन आएगा फिर घर में, दोनों मियां बीवी को लड़ाता है। असल में कभी शैतान लेके चला जाता है, इसीलिए गलतफहमी मत करो, हाँ ये भी मुमकिन है कि हाँ, लेकिन आप पहले एहतियात करो। नबी ने फरमाया कोई चीज रखते हो, कोई कीमती चीज है तो क्या करो, बिस्मिल्लाह बोल के रखो, आयतुल कुर्सी पढ़ के उस पर दम करो, तो शैतान का एक नहीं चलेगा, शैतान आप चुरा नहीं सकता है। अबू हुरैरा की वो रिवायत आप जानते हैं ना कि जो सदकतुल फितर के माल रखा हुआ था अनाज, तीन दिन चुराने के लिए आया, पकड़ लिया, उसके बाद शैतान ने खुद कहा कि आयतुल कुर्सी पढ़ के दम करो तो मैं चुरा नहीं सकता हूं, शैतान ने खुद कहा ना। नबी ने फरमाया झूठा कहीं का, लेकिन अब की बार सच कहा है, हाँ बहुत बड़ा झूठा है मगर अब की बार उसने सच कहा है। हाँ तो इससे ये मालूम होता है कि माल में भी शरीक होता है, माल चाहे कभी किसी को उसकी हिर्स दिलाकर, किसी उसको हिर्स दिलाकर। मैंने से पहले किताब का हवाला दिया, उस किताब के एक वाकया है जिन्नो शयातिन की दुनिया, तो उस किताब में एक वाकया उन्होंने जिक्र किया कि एक जगह पर
एक दरख्त था, और एक किताब लिखने वाले, मैंने ऑथर का नाम बताया, शेख अल्बानी के शागिर्द हैं, शेख उमर सुलेमान अल अश्कर हैं, उन्होंने किताब लिखी है। उसके बाद एक जगह पर एक दरख्त, लोग उस दरख्त की इबादत करते थे। एक मोमिन, अच्छे तकवे वाला इंसान, अच्छे सही अकीदा वाला इंसान उठा और सोचा कि उस दरख्त को काट दूंगा। क्यों? उसकी वजह से लोग शिर्क में मुब्तला हो रहे हैं। नाराय बांस ना बजे बांसुरी, जड़ से ही खत्म कर देता हूं, जड़ को ही बुनियाद को खत्म कर देता हूं। कुल्हाड़ी लेके निकला उस दरख्त को काट देने के लिए। शैतान रास्ते में आया इंसानी भेष में, आने के बाद कहा कि दरख्त को क्यों काटोगे, लोग शिर्क कर रहे हैं, इसलिए जड़ को खत्म करना चाहता हूं, मत काटो। बहुत बहलाया फुसलाया, सब कुछ किया, बहकाया, नहीं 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 मैं नहीं छोड़ूंगा, काटूंगा। उसके बाद लालच दिलाया, अगर दरख्त नहीं काटोगे, रोजाना तुम सुबह उठोगे, तुम्हारे तकिए के नीचे सोने का सिक्का मिलेगा। छोड़ के आ गया, सुबह उठा सिक्का है, फिर उठा सिक्का है, तो मुसलसल ये मिलता रहा मिलता रहा। तो को माल यानी कभी लेकर भी चुरा कर, कभी देकर भी शैतान क्या करता है, इंसान को गुमराह करने की कोशिश करता है। ऐसे होता रहा होता रहा, चंद दिनों तक आया, उसके बाद क्लाइंट आना बंद हो गया। फिर कुल्हाड़ी लेके निकला, चलो दरख्त को काटेंगे। शैतान रास्ते में आया, कहा कि कहां जा रहे हो? कहा दरख्त काटने के लिए। अगर मत काटो, नहीं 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 तुम तो नहीं दे रहे हो, इससे पहले तुमने वादा किया था कि सिक्का दोगे, उसके बाद देना बंद कर दिए हो। शैतान उठाया और उसको पटक दिया, उठाया और पटक दिया उसको शैतान। कहा कि देखो, जब तुम पहली बार आए थे ना, तुम्हारे पास ईमान था, तकवा था, तौहीद थी, और ईमान और तकवा और तौहीद के सामने मेरा कुछ नहीं चल सकता था। हाँ, दूसरी बार जब तुम आए, तुम्हारे पास लालच और हिर्स थी, हाँ तुम दुनिया के लिए आए, अब तुम्हारे ऊपर मेरा कब्जा चल गया है, मैंने तुम्हें पटक दिया, उसको खत्म किया। ठीक है, ईमान की ताकत और कुव्वत, व शारिक हम फिल अमवाल वल औलाद, औलाद में शामिल होता है और माल में शामिल होता है। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान बिछाए हुए थे, खाना रखा हुआ था, नबी के इंतजार में थे, एक बच्चा भागते हुए आया, भागते हुए आया और ऊपर से हाथ लेकर, ऊपर से हाथ डाल के खाना लेने की कोशिश किया, नबी ने हाथ पकड़ लिया। लोगों ने ताज्जुब किया, वो नबी जो बच्चों पे शफकत और रहमत करते थे, बच्चा खाना चाह रहा, नबी ने रोक लिया, ताकि शैतान इसको भगाते हुए ला रहा था, शैतान इसको भगाते हुए ला रहा था। खाने के ऊपर बरकत नाजिल होती है, साइड से खाना चाहिए, अभी बिस्मिल्लाह नहीं बोला गया, कुछ भी नहीं किया गया, ये बच्चा के ऊपर से ले लेगा तो इसकी बरकत खत्म हो जाएगी और शैतान इसमें शामिल हो जाएगा। देखिए, खाने में भी शैतान शामिल होता है। नबी ने क्या फरमाया, इंसान जब घर में जाता है, सलाम करके बिस्मिल्लाह बोल के नहीं जाता है, शैतान उसके साथ साथ दाखिल होता है और कहता है आ जाओ, रहने की जगह मिल गई है, रहने की जगह मिल गई, सबको बुला लेता है, घर में जिन्नात का बसेरा हो रहा है, घर में जाते वक्त सलाम करके गए, शर्म आती, कहते अरे अपने घर में दाखिल होती शर्म क्यों, सलाम करके जाओगे अल्लाह के हिफ्ज अमान में आ जाओगे, सलाम करके नहीं जाओगे अंदर घर के अंदर तो याद रखो शैतान तुम्हारे साथ दाखिल हो जाएगा, अपने चेले चंटों को बुलाकर कहेगा आ जाओ हलुम्मो हलुम्मो आ जाओ, रहने की जगह मिल गई है। फिर खाते वक्त दस्तरखान बिछा, तुमने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा, शैतान खाने में भी शामिल होता है और कहता आओ भाई रहने की जगह मिल गई, खाने को खाना भी मिल गया, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, बसेरा कर लेता है घर को, इसलिए हमने खुद बनाया है। घर में जाते वक्त क्या करो, दुआ पढ़ के जाओ, हाँ सलाम करके दाखिल हो जाओ, खाते वक्त बिस्मिल्लाह बोलो, बिस्मिल्लाह भूल गए तो बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह ही फिर अव्वल ही व आखिरी, या बिस्मिल्लाह अव्वला व आखिरा कहो। नबी ने कहा फरमाया शैतान जो खाया सब कई कर देता है, तो बाकायदा खाया है यानी फिजिकली वो खाया है, उसके साथ शामिल हुआ है। इसीलिए क्या होता है, जब हम बिस्मिल्लाह बोले बगैर खाते हैं, शैतान शामिल हो जाता है इंसान के हर काम में, यानी सोने से लेकर, सोने गया बिस्तर को, दुआ नहीं पढ़ा, आयतुल कुर्सी नहीं पढ़ा, शैतान आता है और उसके सर में घाटी डालता है, घाटी डालता है, कहता है रात बहुत लंबी है सो जा बेटा, रात बहुत लंबी है सो जा बेटा, उसको थपथपी देके सुलाता है। फजर हो गई, सूरज गुरु तुलु हो गया, अब उसके बाद नहीं जागा, सूरज तुलु होते ही उसके नाक में या कान में, दोनों तरह के अल्फाज आते, कान में पिशाब करके चले जाता है।
अब कान में पेशाब किया, सारे जिस्म पे जाता है, दिन भर सुस्त काहिल रहता है। देखो जिस्मानी ताकत के लिए भी शैतान से फाइट करना है, फजर में जागो, जिस्मानी ताकत, क्योंकि शैतान के पेशाब अगर जाए जिसके अंदर क्या होगा, शैतान शामिल हो गया, यहां पर खाने में शामिल हुआ, सोने में। नबी ने फरमाया आयतुल कुर्सी पढ़ लो, शैतान से अब तुम्हारी हिफाजत हो जाएगी, हिफाजत हो जाएगी। हाँ, फिर उसके बाद इंसान अगर दुआ पढ़ा, दुआ पढ़ने के बाद सुबह उठा, फजर से पहले दुआ पढ़ा, एक गिरा खुल जाता, वजू किया दूसरा गिरा खुल जाता, नमाज पढ़ा तीसरा गिरा खुल जाता है, चाको चौबंद रहता है, नशात रहती है उसके जिस्म, जिस्म में नशात रहता है। और अगर ना दुआ पढ़ा, ना नमाज पढ़ा, ना वजू किया, वो एकदम मुरझाया रहता, मुरझाया रहता है। याद रखो शैतान हर वक्त शामिल रहता है, खाते वक्त, सोते वक्त, उड़ते वक्त, चलते फिरते, बीवी से मिलते वक्त, बाहर जाते वक्त, हत्ता के नमाज में आता है। नबी ने फरमाया खिनजब एक शैतान का नाम है, वो नमाज में आता है, जब मौसिन अजान देते हैं गोज मारते हुए भागता है, फिर उसके बाद वापस आता है, वापस आता है। शैतान को भगाना चाहते हैं, अजान सुना करो, ऐसे इलाके में रहा करो जहां अजान की आवाज आती है। हम क्या करते हैं, ऑफिशियल एरिया में रहना है। ऑफिशियल एरिया का मतलब यह है जो नीम बरहना लिबास में सुबह सवेरे कुत्ते लेकर फिरते रहें, समझ लीजिए जहां पर ना अल्लाह के रसूल की कोई बातें हो, लानत उतरते रहे हर वक्त, हर वक्त कहते हैं कि हम ऑफिशियल एरिया में हैं, एकदम पॉश एरिया में रहते हैं। ये लोगों के अल्फाज हैं, अल्लाह हिफाजत फरमाए, रहिए अच्छे से अच्छा एरिया, लेकिन अजान की आवाज आना चाहिए वहां पर, शैतान से बचना चाहते हो तो। तो क्या आता है, फिर शैतान वापस आता है। आदमी जब सजदे में जाता है, उसने पिछली शर्मगाह में फूंक मारता है, तूने पेशाब, तूने हवा खारिज कर दी है, अब तेरा वजू टूट गया, वसवसा डालता, तूने दो रकात पढ़ी, एक रकात वसवसा डालते रहा, सिर्फ फातिहा पढ़ा, नहीं पढ़ा, और एक बार पढ़ा, और परेशान करता है उसको। हाँ, तूने हाथ धोया, नहीं धोया, और एक बार धो, तीन बार धो, दस बार धो, वेस्ट कराता है देखो। हाँ, हर वक्त शैतान लगा रहता है, हर वक्त लगा रहता है, और इंसान के अंदर दाखिल होने की कोशिश करता है। इंशाल्लाह बातें सिलसिले में और भी है, वक्त काफी हो रहा है, और भी कुछ तरीके, बहुत अहम अहम तरीके हैं शैतान कैसे कैसे दाखिल होते हैं, हम जाने ताकि हम उनसे एहतियात कर सकते हैं। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको शैतान के मकरो फरेब, दाव पेच और हरबे से महफूज रखे। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा हमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।